तो स्वागत है दोस्तों सुनता सुबह किचन में। तो चलिए आज बनाते हैं चिकन निहारी का रेसिपी। तो 1 केजी का चिकन ले लिए हैं। इसको थोड़ा सा तेल में दोस्तों भून लेते हैं दोनों साइड से। एक साइड से हो चुका है तो ये पलट देते हैं। तो सभी को पलट लेते हैं। एक साइड से पलटा लिए हैं दोस्तों। तो चलिए इसका मसाला देख लेते हैं निहारी का। तो मसाला में दोस्तों 3 चम्मच ले लिए हैं धनिया, और ये है लाल मिर्च 5 से 6, और लौंग है 4 से 5, और ये है दालचीनी, और ये है हरी इलायची 3, और जीरा 1 चम्मच है। ये बड़ी इलायची है और चक्कर फूल। तो ये सभी को मिक्सर में डाल के हम बारीक पीस लेंगे। और ये प्याज भुना हुआ है दोस्तों। तो 3 से 4 बड़ा प्याज लेके इस तरह से भून लिए हैं। और ये है ताज़ा पिसा हुआ अदरक लहसुन का पेस्ट। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसको बारीक पीस लेंगे। तो जायफल का पाउडर है दोस्तों, तो हम पाउडर यूज करेंगे। अगर आप लोग के पास अक्खा है तो इसको तोड़ के छोटा पीस इसमें डाल के पीस लीजिएगा। तो चलिए पीस लेते हैं। तो मसाला पीस चुका है दोस्तों, देख सकते हैं। एक प्लेट में इसको निकाल लेते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो आधा कप राई का तेल ले लिए हैं दोस्तों, क्योंकि निहारी में ज़्यादा ही तेल जाता है। तो तेल गर्म हो चुका है तो डाल देंगे तेजपत्ता। तो अच्छा गर्म हो गया है, डाल देते हैं अदरक लहसुन। तो अदरक लहसुन भून चुका है दोस्तों। जो ये निहारी मसाला पीस के रखे तो ये डाल देंगे। तो सिर्फ 3 मिनट इसको भूनते हैं। तो स्वाद अनुसार नमक ले लिए हैं दोस्तों, और ये है लाल मिर्च, तो डाल देंगे इसमें। और ये है तला हुआ प्याज, ये भी डाल देते हैं। तो हल्का सा पानी देते हैं दोस्तों, ताकि सूखा मसाला जले ना। चलिए इसको भूनने देते हैं 2 से 3 मिनट। 2 से 3 मिनट हो चुका है दोस्तों। तो जैसे थोड़ा डाल देते हैं सूखी। मसाला हमारा भून चुका है, डाल देंगे चिकन। तो 2 से 3 मिनट दोस्तों इसको भून लिए हैं इसी में। तो चलिए पानी डालते हैं। तो हल्का गर्म पानी है ये। तो 2 से 3 गिलास डाल दिए हैं दोस्तों। तो चलिए इसको बॉईल होने देते हैं। तो बॉईल आने के बाद दोस्तों बंद कर दिए थे चूल्हा। तो देख सकते हैं इसके ऊपर कितना सारा तेल आ गया है। तो ये तेल को धीरे धीरे करके निकालेंगे एक कटोरी में। ये तेल दोस्तों बाद में काम आएगा परोसते समय। आधा कटोरी निकाल दिए हैं दोस्तों। तो चलिए इसको फिर से चूल्हा चालू करते हैं। और इसमें अभी डालेंगे आटा का घोल, क्योंकि ये बहुत ही पतला है ये। तो चलिए इसको बॉईल आने देते हैं। तो उबाल आ चुका है दोस्तों निहारी में। तो चलिए धीरे धीरे करके घोल डालते हैं। तो सभी घोल को डाल लिए हैं दोस्तों। अब इसको उबालने देते हैं। तो जैसे जैसे उबलेगा ये पूरा अच्छा गाढ़ा हो जाएगा। तो उबालना शुरू हो चुका है दोस्तों, देख सकते हैं। और धीरे धीरे इसमें पूरा गाढ़ापन आने लगा है। तो 5 मिनट तक इसी तरह उबलने देंगे। फिर हम लोग का चिकन निहारी तैयार हो जाएगा।
तो उबलते हुए दोस्तों 7 मिनट हो चुका है और तैयार हो गया हमारा चिकन निहारी। तो चलिए परोसते हैं, फिर दिखलाते हैं हमारा चिकन निहारी कैसा बना है। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारा चिकन निहारी तैयार हो गया है। तो चलिए तो गार्निशिंग करते हैं अच्छी तरह से। तो जो तेल निकाले थे दोस्तों वो वाला है। सब तरफ डाल देंगे अच्छी तरह से ताकि निहारी में अच्छी तरह से निखार आ जाए। ये रेसिपी दोस्तों बहुत ही तीखा चटपटा होता है और बहुत ही खुशबूदार। तो मेरे पूरे घर में इसका खुशबू भाई फैल चुका है। तो देख सकते हैं पूरा अच्छी तरह से जो तेल निकाले थे वो डाल दिए हैं। अब इसको मिर्ची से गार्निशिंग करेंगे। तो अदरक का भी सजा लेते हैं इसमें। तो जुलियन कट लिए हैं, तो अच्छी तरह सजा लिए हैं दोस्तों। तो कैसा लगा ये रेसिपी कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले रेसिपी में, तब तक के लिए सबको बाय बाय।